हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपको फेसबुक वीडियो पर है, रील्स पर है, साउंड नहीं आ रहा है और वहां पर आपको है कुछ इस टाइप से प्रॉब्लम है वो शो होती है और यहाँ पर लिखा हुआ है दिस रील्स हैज नो साउंड, ऑडियो में बिकम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट चेंज और अदर इश्यूज। सो यहाँ पर है फ्रेंड्स, म्यूजिक नहीं आता है तो और यहाँ पर इस टाइप से आपको प्रॉब्लम बताते हैं, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे एंड कैसे सॉल्व करेंगे और किस लिए आपको ये जो प्रॉब्लम है, एरर है, वो शो होता है। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड वीडियोस को लाइक एंड शेयर जरूर करें। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब आपको यहाँ पर है फ्रेंड्स, आप साउंड तो ऐड कर देते हैं बट फ्रेंड्स कुछ टाइम के बाद आपका साउंड है वो वहां पर बंद हो जाता है और वहां पर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आने लग जाती है। तो इसका मतलब ये होता है फ्रेंड्स कि जो आपके जो सॉन्ग ऐड किया था, आपने जो म्यूजिक ऐड किया था, उसका राइट से वो किसी और ने ले लिया है, उसका अधिकार किसी और ने ले लिया है, इसलिए वो ये आपकी जो पोस्ट पर रील्स पर है जो साउंड है वो डिसेबल हो गया है, यानी कि बंद हो गया है। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स कि कोई दूसरा साउंड ऐड कर लेना है, कोई दूसरा म्यूजिक है वो ऐड कर लेना है। और अगर किसी की पोस्ट पर लगा हुआ है और वहां पर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपको उससे बोलना होगा कि वो अपनी पोस्ट पर या रील्स पर है कोई दूसरा म्यूजिक या फिर साउंड है वो ऐड करें, तो आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएगी। और फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ से एक बार बैक आना है फेसबुक से और अब आपको अपने मोबाइल के अंदर प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। यहाँ से आपको सर्च बार में सर्च करना है फेसबुक। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इसे अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपको यहाँ से बैक आना है। अब आपको फेसबुक एप्लीकेशन ओपन करनी है और जैसे आप म्यूजिक चेंज कर लेंगे और अपडेट कर लेंगे, इसके बाद इजिली आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो आई होप वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग इन दिस वीडियो।